नागौर में मकराना के ग्रामीण क्षेत्रों में जमकर बारिश हुई। करीब 1.5 घंटे हुई बारिश से कई जगहों पर जल भराव हो गया और जिससे राहगीरों को खासी परेशानी का सामना करना पड़ा। वहीं राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय प्रांगण में पानी का भराव होने से विद्यार्थियों और अध्यापकों को भी परेशान होना पड़ा। इसके अलावा राजकीय अस्पताल सड़क पर भी पानी भरने से लोगों को आने जाने में समस्या हुई।